Okay, good morning student in online and offline. Morning sir. Okay, what we discussed in last lecture online mein, anybody remember? On last Wednesday kya discuss kiya tha? Yaad hai? I think Ramesh and Vijay both are the absent on that day. So Parth, do you remember? Okay, no problem. You can see on your screen. So in last lecture, we have started our Green's theorem. Next topic, that is the Green's theorem. So Green's theorem is the integration over C f bar into dr bar, that is our work done, equal to double integration over r del n upon del x minus del m upon del y dx dy. So this is the Green's theorem. Okay, and if the m and n are two continuous function in x and y and its partial derivative del m upon del y del n upon del x exist at each point of region r bounded by the closed curve. So this is only you can use for the closed curve, otherwise you cannot use this formula and this concept. Okay, so we discuss first example, verify Green's theorem for the vector function f bar is equal to x plus y I plus 2xy j, and the c is the rectangle in the xy plane bounded by x is equal to 0, y is equal to 0, x is equal to a and y is equal to b. So first case, verify means you have to satisfy both the side, LHS is equal to RHS. So we done for RHS. Okay, हमने Green's theorem हमने कर दिया था. For example, RHS means this one. Okay, double integration over R to y minus 1 dx dy. That we already done. Now today we are going to start with this one. That means integration over C x plus y dx plus 2xy dy LHS में. So ये पूरा Green's theorem वाला हमने discuss कर लिया था. Second case में मैंने आपको बोला था. This is in your homework. So integration over C x plus y dx plus 2xy dy. So integration over AB, पहले हम AB के with respect to करेंगे, then BC, then CD and then BA. If you add all these four integrations, then you will get your line integral. Okay, whole line integral. So we start with this one. So you have, yes, yes. This is the example what I discussed. So first, if you draw the figure, then this is your x is equal to 0, that means the line हमने इसको बोला था a b c and d. okay, so ये line है मेरा y is equal to 0, ये line है मेरा x is equal to a, this is my y is equal to b and this is my x is equal to 0 line. okay everybody, now if I give direction for that, that means a to b, b to c, c to d and d to a. okay, so my line integral, that means work done, integration over C f bar into dr bar is equal to integration over, first I go for the AB, f bar into dr bar plus integration over BC, f bar into dr bar plus integration over CD, f bar into dr bar, then next one is integration over DA f bar into dr bar. So I am going to discuss this one, or isko main bol raha hu double star, hai na? Okay, ab double star mein main ye sab kuch find karke substitute karunga. So first ke liye for ab, chalo ab ke liye what is my equation, line equation kya hai ab ke liye, chalo batao last in this, what is the equation of line for ab, a to b mein equation of line kya hai? बताओ चलो दोनों साइड से कोई बोल सकते, वेरी रॉन्ग. चलो बताओ y इज इक्वल टू 0. ओके, सो दिस इज योर y इज इक्वल टू 0, बिकॉज ab, so y इज इक्वल टू 0, क्या हो जाएगा 0. अब f bar into dr bar हमने already करके रखा था. What is our f bar into dr bar? x plus y dx plus
2xy dy. So substitute y is equal to 0 and dy is equal to 0 into f bar into dr bar. तो f bar into dr bar में अगर हम substitute करते हैं या फिर integration over a भी f bar into dr bar से हम start करते हैं, तो integration over a भी बाद में लिखेंगे. f bar into dr bar क्या होगा, x plus y into dx plus 2xy dy. And here our AB is that, we already not substitute the AB, yes, that integration x plus y में मुझे y is equal to 0 replace करना है, so मेरा हो जाएगा x into dx plus यहाँ पर भी y is equal to 0 and dy is equal to 0, तो 0 हो गया. Now for A to B में, A to B में tell me what is the point A, that is my 0 0, this is point is my A0 and this is your AB and this is your 0B. Okay, so tell me the limits of X for AB. 0 to A, very good. So 0 to A, X dx. So iska integration to bahut easy hai. X square ka ho jayega X square by 2, integration 0 to A. So we have a square by 2 minus 0. So first humko mil gaya integration AB f bar dr bar. So everybody understand online mein? Understand? Yes sir. Okay. Offline mein sabko pata chal gaya last matches pe. Okay. Then next one. Next is for BC. Okay. BC ke liye hum discuss karne ja rahe hain. So what is the line equation for the BC? X equal to A. Okay, so X equal to A हम यहाँ पे substitute करेंगे. So X is equal to A. So dx is equal to I have 0 because A is constant. So differentiation of A will be 0. So यहाँ पे dx is equal to 0. Now again we start with the integration BC. F bar into dr bar is equal to integration over BC. ये पूरा as it is लिख देंगे. X plus y dx plus 2xy dy. Okay, now substitute all these values. So integration maine as it is rakha hai. Now I substitute dx is equal to 0. The first one is 0 plus yahan pe x is equal to a, that means 2ay and dy is there. So dy. Ab now tell me what is the limit for y from b to c. 0 to B, everybody accepted, है ना? So 0 to B, so यहाँ पे 0 to B, now 0 to B, 2A is constant, so I put it outside, 2AY dy. Now what is the integration of Y with respect to dy? Again, Y square by 2, है ना? And 0 to B. So your answer is, क्या हो जाएगा answer? 2A और यहाँ पे हो जाएगा b square by 2 minus 0 and 2 will be cancel out, so we have a b square. Understand everybody? Online में? Yes sir. Okay, now third case. Third case is for cd. So what is the equation for cd? Y is equal to b. So again we start with for cd. Okay. Y is equal to A, the equation of line. So dy is equal to 0. Now integration over CD, F bar into dr bar is equal to integration over CD. We write down as it is. So x plus y dx plus 2xy dy. Okay. So y is equal to B. Yes. Sorry. Y is equal to B. Yes. Thank you. So y is equal to B. उसका डेरिवेटिव तो जीरो ही होगा. इंटीग्रेशन x प्लस y, x प्लस y में मुझे y इज इक्वल टू b, सो x प्लस b इनटू dx प्लस 0 हो जाएगा ये. ओके, नाउ लिमिट्स. सो c टू d में x की लिमिट क्या है? b टू a नहीं है, a टू 0 है ना. x कोऑर्डिनेट देखो आप, c का है a एंड d का है 0. So, यहाँ पे हो जाएगा a to 0. Okay, so a to 0 x plus b dx. Now integrate this. So we have x square by 2
प्लस बी एज इट इज एंड वन का इंटीग्रेशन हो जाएगा x एंड अवर लिमिट इट a टू जीरो. इफ यू सब्स्टिट्यूट जीरो देन यू हैव जीरो प्लस जीरो माइनस सेकंड लिमिट a. सो a स्क्वायर बाय टू माइनस सॉरी प्लस ही होगा क्योंकि प्लस है इनटू ए बी. ओके नाउ इफ यू ओपन दिस देन यू हैव माइनस a स्क्वायर बाय टू माइनस ए बी. सो एनी डाउट इन सीरीज केस एनीबॉडी ऑनलाइन में ऑफलाइन में एनी डाउट? नो सर नो सर. ओके देन नेक्स्ट वन लास्ट लाइन इज DA. ओके सो फॉर DA सिमिलरली फॉर DA चलो DA के लिए कौन सा इक्वेशन ऑफ लाइन है x इज इक्वल टू जीरो है उसके लिए. सो dx इज इक्वल टू जीरो सो अगेन इंटीग्रेशन ओवर DA f बार इनटू dr बार इज इक्वल टू इंटीग्रेशन ओवर DA. यहाँ पे मेरे पास है x प्लस y dx प्लस 2xy dy इंटीग्रेशन. नाउ x इज इक्वल टू जीरो एंड dx इज इक्वल टू जीरो तो फर्स्ट विल बी जीरो 2xy में जीरो सो जीरो तो टोटल यहाँ पे आप dx लो या फिर dy दोनों केस में क्या हो जा रहा है जीरो है ना. यहाँ पे जीरो इंटू डी वाई आएगा सो यहाँ पे टोटल हो जाएगा जीरो. तो हमारे पास चारों ही चार इंटीग्रेशन मिल गए जो हमारे इक्वेशन डबल स्टार में है. सो वी कैन सब्स्टिट्यूट वैल्यू हियर. ओके सो देयरफॉर इंटीग्रेशन ओवर सी एफ बार इंटू डी आर बार इज इक्वल टू फर्स्ट का आंसर क्या था ए स्क्वायर बाई टू. सो ए स्क्वायर बाई टू सेकेंड का आंसर बोलो ए बी स्क्वायर. वेरी गुड ए बी स्क्वायर. देन थर्ड का आंसर माइनस ए स्क्वायर बाई टू माइनस ए बी था ना यस माइनस ए बी प्लस लास्ट का है जीरो. सो इफ यू सी हियर ए स्क्वायर बाई टू विल बी कैंसल आउट. सो दिस वन कैंसल आउट बिकॉज ऑफ प्लस एंड माइनस. ओके प्लस माइनस करके वो जीरो हो जाएगा. सो आवर आंसर इज ए बी स्क्वायर माइनस ए बी. सो इफ यू टेक बी देन ए बी माइनस ए बी कॉमन ले लेते ना यस ए बी पूरा निकल जाएगा. सो ए बी इज आउट साइड सो ए बी सो वी हैव बी माइनस वन. और ये कहां से आया था फ्रॉम इक्वेशन डबल स्टार है ना. ओके नाउ चेक इट व्हाट इज द आंसर ऑफ ग्रीन्स थ्योरम. ग्रीन्स थ्योरम का आंसर क्या था यही था ना. ओके सो उसका इक्वेशन नंबर कौन सा दिया था यह था कुछ स्टार था ना यस स्टार था है ना. यहाँ पे ए बी बी माइनस वन उसका आंसर था और इसका आंसर आया ए बी बी माइनस वन और इसको बोल देते ट्रिपल स्टार है ना. सो फ्रॉम स्टार एंड ट्रिपल स्टार द ग्रीन्स थ्योरम इज वेरीफाइड. इज वेरीफाइड. So is there any doubt, any question in this example? Anybody? Online में? No sir. इसे ही मत बोलना है ना. अगर doubt है तो you can ask me. I am ready to discuss. Okay, चल next example में जो last lecture में नहीं थे उनको तो थोड़ा problem हो ही रहा होगा लेकिन you can understand through next example. Yes, चल next example. Verify Green's theorem in the xy plane for integration over c x square minus 2xy dx plus x square y plus 3dy where c is the closed curve bounded by y is equal to x and y is equal to x square. So I want to verify Green's theorem. So first step is what is our first step? Write down the Green's theorem है ना. हमने लिखा था ना. सो यहां पे हम लिखेंगे द ग्रीन्स थ्योरम इज या फिर वी नो द ग्रीन्स थ्योरम ऐसा करके भी आप लिख सकते हो. द ग्रीन्स थ्योरम इज व्हाट इज आवर ग्रीन्स थ्योरम. इंटीग्रेशन ओवर सी एफ बार इनटू डीआर बार इज इक्वल टू इंटीग्रेशन ओवर आर डबल इंटीग्रेशन ओवर आर
यहाँ पे था डेल एन अपॉन डेल एक्स माइनस डेल एम अपॉन डेल वाई डी एक्स डी वाई, यही था ना। चेक इट, डन। और यहाँ पे एक बीच में स्टेप रह गया, वो भी आप लिख सकते हो, इंटीग्रेशन ओवर सी एम डी एक्स प्लस एन डी, है ना। ओके, तो यहाँ पे ये, लेकिन हमको ये दोनों का ही जरूरत है, तो मैंने इसीलिए पहले वो दोनों को कंसंट्रेट किया। एंड से दिस इज योर इक्वेशन नंबर वन, चलो इसको इक्वेशन नंबर वन बोलते थे। सो यहाँ पे जो दिया है वो लिख दो पहले, देयरफॉर इंटीग्रेशन ओवर सी एक्स स्क्वायर माइनस टू एक्स वाई डी एक्स, क्योंकि यहाँ पे एफ बार अलग से नहीं दिया है, पूरा इक्वेशन ही आपको दे दिया है, प्लस एक्स स्क्वायर वाई प्लस थ्री इंटू डी वाई, ओके इज इक्वल टू क्या होगा। तो उसके पहले आपको एम एन एन फाइंड करके लिखना पड़ेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। चलो डबल इंटीग्रेशन ओवर आर, व्हाट इज माय एम हियर, एम क्या है, यस दिस इज माय एम एंड दिस इज माय एन, सो राइट डाउन हियर डेल एन अपॉन डेल एक्स, डेल एन अपॉन डेल एक्स क्या होगा, डेल एन अपॉन डेल एक्स टू एक्स वाई, ये समझो। सो यहाँ पे आएगा 2xy, ओके प्लस सॉरी 2xy माइनस डेल m अपॉन डेल y, मींस इसका विथ रिस्पेक्ट टू y पार्शियल डेरिवेटिव, ये जीरो माइनस क्या आएगा 2x, सो माइनस 2x एंड यहाँ पे आएगा मेरा dx dy। एवरीबडी अंडरस्टैंड दिस स्टेप, ऑनलाइन में या रिपीट करूं, एक बार रिपीट कर दीजिए सर। यस यस, चलो यहाँ पे देखो, ये मेरा एफ बार इंटू डी आर बार उन्होंने ही दे दिया था, अदरवाइज वी विल फाइंड आउट इट, ओके वी हम ये फाइंड करते हैं, लेकिन यहाँ पे दे दिया है तो मैंने ऐसे ही लिख दिया ये एल एच एस वाला। अब ये मुझे लिखना है, ओके तो ये लिखने के लिए मेरे पास एम एन एन होना चाहिए, तो एम क्या होता है, यू कैन सी हियर dx के आगे जो भी होता है दैट इज योर m, तो dx के आगे जो भी था उसको मैंने m बोल दिया, dy के आगे जो भी होता है उसको हम n बोलते हैं, तो dy के आगे जो भी है उसको n बोल दिया। नाउ फाइंड आउट डेल एन अपॉन डेल एक्स, तो डेल एन अपॉन डेल एक्स करेंगे तो हियर यू हैव 2xy, सो 2xy यहां पे हो जाएगा 0, ओके तो वो तो 0 माइनस, मैंने बीच में माइनस किया डेल एम अपॉन डेल वाई, सो डेल एम अपॉन डेल वाई यहाँ पे क्या होगा, सो दिस इज जीरो माइनस टू इंटू एक्स एज इट इज रहेगा और वाई का वन हो जाएगा, सो माइनस टू एक्स हो जाएगा एंड डी एक्स डी वाई एज इट इज, नाउ इज इट ओके। यस सर, ओके सो डबल इंटीग्रेशन ओवर आर और यहाँ पे हो जाएगा टू एक्स वाई प्लस टू एक्स और यहाँ पे मुझे मिलेगा डी एक्स डी वाई एंड इसको हम बोलेंगे इक्वेशन नंबर टू। ओके अब यहाँ पे मुझे वेरीफाई ग्रीन्स थ्योरम, मीन्स मुझे ये एल एच एस एंड ये आर एच एस दोनों फाइंड करके यहाँ पे मुझे दिखाना है कि सेम हो रहा है कि नहीं, अगर सेम हो रहा है तो वेरीफाइड, सेम नहीं हो रहा है तो नॉट वेरीफाइड, ओके डन। तो यहाँ पे मैं एल एच एस से स्टार्ट कर रहा हूँ, ये एग्जाम्पल में उल्टा कर रहा हूँ ताकि आपको दोनों केस से आपको पता चल जाए। तो फर्स्ट पार्ट, फॉर इंटीग्रेशन ओवर सी एक्स स्क्वायर माइनस टू एक्स वाई डी एक्स प्लस एक्स स्क्वायर वाई प्लस थ्री डी वाई के लिए, ओके इसके लिए मैं आई एम गोइंग टू फाइंड आउट दिस वन। अब इसके लिए मुझे सी क्या दिया है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, सी क्या दिया है, सी इज क्लोज कर्व बाउंडेड बाय दिस वन, तो यहां पे उसको लिखेंगे, ओके हियर C is closed curve bounded by curve head, shift curve नहीं, okay shift curve, yes bounded by क्या है equation y is equal to x and दूसरा y is equal to x square, okay चलो इसको draw करो, तो ये दोनों इक्वेशन को ड्रॉ करो, तो क्या मिल रहा है बताओ मुझे,
रीजन कैसे मिलेगा? This is your x and this is your y is equal to f of x. Okay. Now tell me y is equal to x क्या होगा? 45 angle पे line है ना? So ये मेरा हो जाएगा y is equal to x line. चलो. This is my y is equal to x line. Negative and positive दोनों sides. चलो. Very good. Then y is equal to x square. ऐसे करना तो बहुत इजी है, लेकिन कहाँ पे आएगा वो बताओ? फर्स्ट एंड सेकंड क्वाड्रेंट पे, यस, है ना? या फर्स्ट एंड फोर्थ में वो इम्पोर्टेंट है, है? यहाँ पे देखो, कौन से क्वाड्रेंट पे आएगा उसके लिए मैंने सेकंड सेमेस्टर में एक शॉर्टकट दिया था. एक्स की नेगेटिव वैल्यू लो या पॉजिटिव वैल्यू लो, तो वाई क्या हो रहा है? ऑलवेज पॉजिटिव. तो वाई ऑलवेज पॉजिटिव कहाँ पे होता है? ऊपर, है ना? तो मीन्स ये दोनों क्वाड्रेंट में आएगा. So your y is equal to x square will be this way. ये जीरो में से पास होगा, है ना? और ऐसे करके ये जाएगा. ओके, ये थोड़ा अंडरस्टैंड कर लेना, है ना? क्योंकि ये मेरे पास परफेक्ट चॉक एक बोर्ड नहीं है, तो अच्छा हो जाता. यहाँ पे थोड़ा स्लिप हो जाता है पेड में, राइटिंग पेड में. सो दिस इज आवर गिवन रीजन, है ना? ये रीजन है, बट वी हैव ओनली लाइन इंटीग्रल के लिए सिर्फ ये लाइन है. तो मैं अगर इसको थोड़ा बड़े करके लिखूं तो वी हैव दिस वन. यस और नो? ओके, अब यहां पे देखो, ये अगर मैं इसको ओ बोल देता हूं और इसको ए बोल देता हूं, तो मुझे इसको क्लोज करने के लिए क्या करना पड़ेगा? आइदर आई गो विद ओ टू ए एंड देन ए टू ओ, तब जाके वो क्लोज होगा कि नहीं, पता चल रहा है कि नहीं ऑनलाइन में? इज इट ओके? अब यहाँ पे यस, जीरो टू ओ जाने, सॉरी ओ टू ए जाने के लिए ये मेरा कौन सा पाथ है? इक्वेशन क्या है इसका? वाई इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर. एंड ए टू ओ जाने के लिए कौन सा इक्वेशन है? वाई इज इक्वल टू एक्स. ओके, अब ये दोनों से मैं ये इंटीग्रेशन फाइंड करूंगा. अंडरस्टैंड एवरीबॉडी? ओके, चलो तो यहाँ पे सबका ध्यान यहाँ पे दे दो. देखो यहाँ पे फॉर मैं लिख रहा हूं ओ ए. ओ ए मीन्स मेरी डायरेक्शन फिक्स हो गई. आई गो टू ओ टू ए, माई स्टार्टिंग पॉइंट इज ओ एंड टर्मिनल पॉइंट इज ए. ओके, ओ टू ए का इक्वेशन क्या होगा? वाई इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर. सो वाई इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन करो. सो डी वाई इज इक्वल टू टू एक्स डी एक्स. यस और नो? ओके, तो dy is equal to 2x dx. अब ये दोनों ही दोनों मुझे इसमें सब्स्टिट्यूट करना है. सो देयरफॉर इंटीग्रेशन ओवर OA x square minus 2xy dx plus x square y plus 3dy is equal to, यहाँ पे देखना ना, OA x square में मेरा कोई चेंज नहीं है तो मैं x square ही रख रहा हूं, माइनस टू एक्स वाई, वाई की जगह पे क्या करना है? एक्स स्क्वायर. तो मेरा यहाँ पे हो जाएगा टू एक्स क्यूब. इज इट ओके? एक्स वाई की जगह पे एक्स स्क्वायर था, है ना? तो मैंने यहाँ पे एक्स स्क्वायर रखूंगा तो एक्स इंटू एक्स स्क्वायर एक्स क्यूब हो जाएगा. तो मैंने यहाँ पे सीधा लिखा टू एक्स क्यूब. देन डी एक्स इज ओके, नो प्रॉब्लम. देन हियर एक्स स्क्वायर इंटू वाई, दैट मीन्स एक्स स्क्वायर इंटू एक्स स्क्वायर, एक्स रेज टू फोर प्लस थ्री, एंड यहाँ पे मेरे पास है टू एक्स डी एक्स. इज इट ओके एवरीबडी? अंडरस्टैंड ऑनलाइन में? डू यू अंडरस्टैंड? यस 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 सर.
Any doubt in this slide? Student? Vijay, Ramesh? सर भाई से नहीं आ रहा था सर वो सर इससे पहले तो स्क्रीन शेयर ही नहीं हो रहा था सर हाँ वो डिसकनेक्ट हो गया था चलो फिर से एक बार कर दें हाँ चलो चलो फिर से ये 0 to 1 और ये तो मैंने यहाँ से ले लिया है ना मर्ज कर दिया अब 0 to 1 में उसका इंटीग्रेशन किया तो यहाँ पे x³/3 -2x^4/4 2x^6/6 +6x²/2 0 to 1 नाउ सब्स्टिट्यूट 1 and 0 So one substitute किया तो ये सारे आएंगे और जीरो करेंगे तो सभी जीरो हो जाएंगे अब इससे मैंने आंसर सॉल्व करते करते 19/6 फाइंड किया यू कैन डू इट ओके ये तो स्कूल का है ना आप कर सकते हो सो 19/6 सो दिस इज माय आंसर फॉर इंटीग्रेशन ओ ए एफ बार इनटू डी आर बार इज इट ओके नाउ यस सर ओके नाउ AO के लिए अब A टू O जाने के लिए व्हाट इज माय इक्वेशन ऑफ लाइन क्या है बोलो Y इज इक्वल टू X ओके सो Y इज इक्वल टू X दैट इज माय इक्वेशन ऑफ लाइन सो DY इज इक्वल टू I हैव DX ओके सो अगेन आई स्टार्ट विथ AO और जो भी हमारा F बार इनटू DR बार था वो एज इट इज रहेगा क्या था F बार इनटू DR बार x² - 2xy dx + x² y + 3 into dy = dx is it okay everybody yes sir okay. अब limits के बारे में बताओ चलो a to o जाना है तो a मेरा point है 1 1 है ना और ये मेरा है 0 0 so what is the limit of x for a to o बोलो online में यहाँ तो सबको पता चल गया आपको पता चला कि नहीं 1 to 0 है ना क्योंकि यहाँ पे x कंपोनेंट 1 है यहाँ पे x कंपोनेंट 0 तो 1 to 0 दिस वन तो यहाँ पे हम सॉल्व करेंगे 1 to 0 दिस इज योर -x² बाकी बचेगा यहाँ पे x³ यहाँ पे 3 इंटू डी एक्स नाउ इंटीग्रेट दिस सो इफ यू इंटीग्रेट दिस देन -x³/3 +x^4/4 +3x and 0 sorry 1 to 0 okay 1 to 0 now first substitute 0 so 0 karenge to kya ho jayega 0 0 0 so 0 minus of pehle 1 that means -1/3 +1/4 +3 so yahan pe mujhe milega 1/3 -1/4 and -3 ab iska answer find karo chalo तो यहाँ पे आपको मिलेगा 4 - 3/12 ओके -3 तो यहाँ पे आपके पास है 1 - 12 × 3 36 ओके एंड यहाँ पे डिवाइड बाय 12 तो यू हैव -35/12 तो 35 में से कुछ कैंसिल होगा 12 के साथ नो सर नहीं होगा पॉइंट में आ जाएगा पॉइंट में आ जाएगा लेकिन यहाँ पे कुछ गलती नहीं किया है ना चेक करना पड़ेगा इसमें तो दूसरा कुछ आ रहा है -1/3 1/4 + 3 सो ये हो जाएगा यस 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 1/3 -3 - 3 ओके सो यहाँ पे +4 - 3 + 36 -35/12 इज इट ओके डन सबको यही बताएगा ओके चलो सो दिस इज माय फॉर एओ तो हमारा टोटल लेफ्ट हैंड साइड क्या हुआ देखते हैं एलएचएस इज इक्वल टू इंटीग्रेशन ओवर सी एफ बार इनटू डीआर बार इज इक्वल टू इंटीग्रेशन ओ ए
एफ बार इंटू डी आर बार प्लस इंटीग्रेशन ए ओ एफ बार इंटू डी आर बार, वो हमने फाइंड कर दिया है। तो पहले का आंसर क्या आया था OA के लिए 19/6, वेरी गुड। सो 19/6 प्लस, सॉरी ये माइनस है, सो माइनस सेकंड का आंसर है 35, माइनस 35/12। यस, तो यहाँ पे क्या मिलेगा 19 × 2 है ना, तो यहाँ पे हो जाएगा 38 माइनस 35 डिवाइड बाय 12 इफ यू टेक द एलसीएम। तो यहाँ पे मिला हमको 3/12 और 3/12 का आंसर आएगा 1/4, चेक इट 1/4, यस वेरी गुड। सो दिस इज फॉर एलएचएस। चलो हमको ये एलएचएस मिल गया, इक्वेशन नंबर 2 में जो एलएचएस है वो। अब आरएचएस के लिए कॉन्सेंट्रेट करते हैं, है ना, क्लियर। तो आरएचएस क्या है, डबल इंटीग्रेशन ओवर आर 2xy प्लस 2x dx dy, चलो उसके लिए कॉन्सेंट्रेट करते हैं। सो फॉर सेकेंड पार्ट कौन सा है, डबल इंटीग्रेशन ओवर आर क्या था, 2xy क्या है, 2xy प्लस 2x dx dy, ये था ना, ओके। चलो इसके लिए तो फिर से हम यहाँ पे मैं फिगर ड्रॉ, आपको एग्जाम में एक ही बार ड्रॉ करना है, लेकिन यहाँ पे मुझे, मैं वापस जाऊंगा तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगा, इसीलिए यहाँ फिर से ड्रॉ कर रहा हूँ। तो यहाँ पे थोड़ा समझ लेना कि ये स्ट्रेट लाइन है, है ना, क्योंकि ये स्लिप हो जा रहा है। स्केल है किसी के पास, ये थोड़ा एडजस्टमेंट करना मुश्किल है। थैंक यू। सो दिस इज अवर एक्स एक्सिस एंड वाई एक्सिस, ओके। अब यहाँ पे देखो जो ग्राफ था वही का वही, मीन्स यहाँ पे ये मेरा था वाई इज इक्वल टू एक्स लाइन, ओके। सो दिस इज योर वाई इज इक्वल टू एक्स, एंड सेकेंड वन इज y इज इक्वल टू क्या था, x square ना। तो फॉर एग्जाम्पल दिस इज योर y इज इक्वल टू x square, चलो ये आपका y इज इक्वल टू x square। तो अगर मैं सॉलिड रीजन यहाँ पे ड्रॉ करूं, सो दिस इज माई रीजन, ओके। ये थोड़ा कर्वी है ना, अंडरस्टैंडिंग, ओके। अब यहाँ पे देखो, ये मैंने ओ बोला था, ये मेरा ए, यहाँ पे 0 0, यहाँ पे क्या था 1 1, ओके। नाउ यू लर्न डबल इंटीग्रेशन इन द सेकंड सेमेस्टर, पता है ना आपको, लेकिन भूल गए होंगे, आई नो इट, ओके। यहाँ पे देखो, अब मुझे यहाँ पे dx dy है, तो पहला मेरा ऑर्डर फिक्स है यार, dx। सो इफ आई गो विथ dx, देन व्हाट शुड बी माय स्ट्रीम, हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल, ओके। सो मैं यहाँ पे हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप ड्रॉ करूंगा, वही कॉन्सेप्ट यहाँ पे हम अप्लाई करेंगे। सो हॉरिजॉन्टल मैंने स्ट्रिप ड्रॉ किया, अब हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप ड्रॉ किया तो लिमिट्स आपको पता चल गया x का क्या आएगा, x इज इक्वल टू y टू, यहाँ पे क्या है, y स्क्वायर इज इक्वल टू x ना, सो y इज इक्वल टू x स्क्वायर, उसमें से x को सब्जेक्ट बनाएंगे तो रूट y, यस और नो, तो x की लिमिट हुआ y टू रूट वन, अंडरस्टैंड। अब y की लिमिट के लिए क्या करेंगे, स्ट्रिप को खींच के नीचे, दैट मींस 0 से लेके कहां तक जाएगा, ये पॉइंट तक, लेकिन उसका y कोऑर्डिनेट क्या है, 1, तो 0 टू 1, एवरीबॉडी अंडरस्टैंड। डबल इंटीग्रेशन में हम यही करते थे कि नहीं ऑनलाइन में, इज इट ओके, ऑनलाइन में यही करते थे ना, यस सर, ओके। तो नेक्स्ट, चलो डबल इंटीग्रेशन हम फाइंड करते हैं। तो डबल इंटीग्रेशन ओवर आर, ये थोड़ा इंक चेंज कर देता हूं, डबल इंटीग्रेशन ओवर आर 2xy प्लस 2x dx dy इज इक्वल टू
सबसे पहले मैं एज इट इज लिखूंगा, 2xy plus 2x as it is होगा, मेरा dx पहले dy। अगर कोई वर्टिकल से जाना चाहता है तो भी जा सकता है, लेकिन ऑर्डर उसको चेंज करना पड़ेगा, है ना। तो यहाँ पे x की लिमिट इनसाइड आएगी, तो x की लिमिट है y to root y एंड y की लिमिट है 0 to 1, ओके। अब इसमें सब्स्टिट्यूट करते हैं, चलो। तो फर्स्ट इंटीग्रेट विद रिस्पेक्ट टू x, तो क्या मिलेगा मुझे, 2x² / 2 into y प्लस 2x² / 2, यस और नो, यही मिलेगा ना, यही था ना हमारा 2xy + 2x ही है ना, यस, तो सही। दैट मीन्स y टू रूट वाई एंड यहाँ पे हो जाएगा dy। सो यहाँ पे 0 टू 1, अगर यहाँ पे आप देखेंगे तो 2 टू कैंसिल आउट, यहाँ पर भी 2 टू कैंसिल आउट, सो वी हैव x² y प्लस x² एंड लिमिट इज y टू रूट y dy। चलो पहले हम रूट y सब्स्टिट्यूट करते हैं, रूट y सब्स्टिट्यूट करते हैं तो क्या मिलेगा, यहां पे हो जाएगा x की जगह पे ही करना है, तो यहां पे हो जाएगा रूट y स्क्वायर, दैट मीन्स y इंटू y, है ना, प्लस यहाँ पे हो जाएगा अगेन रूट वाई होल स्क्वायर, दैट मीन्स y, सेकंड लिमिट y सब्स्टिट्यूट कर, तो माइनस यहाँ पे मुझे मिलेगा y क्यूब प्लस यहाँ पर भी y स्क्वायर, और ये मेरा खत्म हुआ dy। इज इट ओके, यही मिल रहा है ना। सो यहाँ पे अगर आप देखेंगे, सो 0 टू 1 y स्क्वायर प्लस y माइनस y क्यूब माइनस y स्क्वायर इनटू dy, सो अगेन y स्क्वायर कैंसिल आउट, सो y स्क्वायर यहाँ पे कैंसिल आउट ड्यू टू द प्लस एंड माइनस साइन। सो नेक्स्ट मेरा हो जाएगा 0 टू 1, सिर्फ मेरे पास बचा y माइनस y क्यूब इनटू dy, सो इंटीग्रेट दिस, सो वी हैव y² / 2 माइनस y^4/4 एंड लिमिट विल बी 0 टू 1। So if you solve this, then you will get 1/2 - 1/4 and we have 2 - 1/4. So our answer is 1/4. So is there any doubt, any question in this, both this slide? Anybody? Online mein? No sir, no doubt. Okay. So you can see this is our answer from Green's theorem, है ना, हमने कहाँ से find किया ये Green's theorem, this is our RHS, तो उसको हम बोल देते हैं, चलो आगे क्या name दिया था, जो भी answer आया ना final, उसको हमको एक name देना पड़ेगा, yes, इसको हम name दे देते हैं star, है ना, जो भी हमने LHS find किया था, और ये इसको बोल देते हैं double star, so from star and double star, यहाँ पे इसे लिखेंगे, from star and double star, Green's theorem is verified. Okay, दोनों का आंसर सेम है, आप चेक कर सकते हो, इसका भी 1/4 आया डबल स्टार में और इसका भी 1/4 ही था, ओके, यू कैन सी डन, ओके, सो Green's theorem इज verified. So is there any doubt, any question in this example? किसी को भी online में? No doubts. Okay. If you have no doubt, then you will get your 4+4, 8 marks. Means 4 marks second internal and 4 marks external. Green's theorem का एक example होता ही. Okay. So keep in your mind. तो ये ग्रीन्स थ्योरम का एक ही टेक्निक है, अगर फॉर एग्जांपल अगर आपको कम मार्क्स में पूछे और वेरीफाई की जगह पे ऐसा पूछे कि यहाँ पे देखो कैसे वेरिएशन डाल सकते हैं कि फाइंड इंटीग्रेशन ओवर सी x²-2xy dx + x²y + 3dy वेयर सी इज द क्लोज्ड कर्व बाउंडेड बाय y इक्वल टू x एंड y इक्वल टू x² बाय ग्रीन्स थ्योरम, क्या लिखेंगे उसमें, बाय ग्रीन्स थ्योरम। तो सिर्फ आपको ये RHS वाला पार्ट ही करना है, वेरीफाई नहीं करना है, दैट मींस आपको एक ही पार्ट करने के लिए बोला गया है, अंडरस्टैंड,
ओके, तो आपको ये एक ही पार्ट करके दिखाना है, तो वो भी थोड़ा ध्यान रखना है ना, एक पार्ट पूछे तो एक पार्ट करना है, अगर वेरीफाई पूछे तो दोनों पार्ट। सो एनी डाउट एनी क्वेश्चन इन ग्रीन्स थ्योरम एनीबडी ऑनलाइन में? बोलो, नहीं सुनाई दे रहा है आपका? नो डाउट सर। Now I give this example in homework, so please write down. Verify Green's theorem in the xy plane for this one. और यहाँ पे देखो, वही दिया है, लेकिन दोनों parabola दे दी। Y square is equal to y, sorry, x square is equal to y and y square is equal to x. तो इसका graphical representation क्या होगा? मैं आपको दिखा देता हूँ। क्या होगा? X square is equal to y means अभी किया ना? y is equal to x square means first and second quadrant, that means y is equal to x square, and y square is equal to x means yes aise jayega means first and fourth quadrant mein. Sorry, isko thoda lamba khinch lete hain, so ek jayega aise and second jayega aise niche, okay? So ye jo hai o aur ye aapka a, वो दोनों के बीच के लिए आपको वेरीफाई करना है, तो आपको पहले OA जाना है फिर AO वाला, फर्स्ट लेफ्ट हैंड साइड के लिए सेम प्रोसीजर, सिर्फ वहां पे ये स्ट्रेट लाइन था, अब यहाँ पर भी पैराबोला आ गया है, ओके? उसका सॉल्यूशन में जो कंप्लीट नोट दूंगा उसमें दे दूंगा, तो यू कैन वेरीफाई ऑल्सो, तो ये होमवर्क में है। सो वी स्टॉप फॉर टूडे, है ना? नेक्स्ट इज अवर सर्फेस इंटीग्रल, वी विल डिस्कस इट इन अवर नेक्स्ट क्लास। सो प्लीज ट्राई फॉर दिस, है ना? अगर ये ट्राई नहीं करेंगे तो नहीं पता चलेगा कि आपको ग्रीन्स थ्योरम पता चला है कि नहीं। सो इज देयर एनी डाउट एनी क्वेश्चन इन टुडे सेशन? ऑफलाइन में, ऑनलाइन में? नो डाउट सर। नो सर। ओके, सो गुड डे, टेक केयर। गुड डे सर। ओके, थैंक यू सर।